साले अब तू गया, जल्दी इसको पकड़। साले छछूंदर के बच्चे, तूने मुझ पे इतना ठंडा पानी डाला। साले अब तुझे तो मैं नहीं छोड़ूंगी, रुक तू। अरे नहीं काजल, तुम मुझ पे शक कर रही हो। मैं तो बेटा बेटा फोन चला रहा था, कोई दूसरा बंदा आया और तुम पे पानी डालकर चला गया। इसमें मेरी क्या गलती है? अच्छा तो तू मुझे बेवकूफ बना रहा है। ये ले साले, तू बोलेगा और मैं तेरे बातों में आ जाऊंगी। तुझे मुझे इतना चूतिया समझा है क्या? ये ले साले, लात पे लात खा तू। मुझे इतने हल्के में क्यों लिया तूने? तुझसे तो अच्छा है मैं कवारे लूं। अपनी प्यारी माँ के लिए लाइक सब्सक्राइब कर दो।